चलो भाई। मैंने वीडियो देखी नीचे फांसी, इतना खतरनाक फांसी है। साला तुमको रोके हैं कि बीड़ी मत पियो, अगर चोरी करते सारा समय बीड़ी बाहर खांसे आ गया, मार तो दिया। साले जान ले लेंगे तुम्हारी। चोरी करने जा रहे दूसरे के घर में। साला तू फिर से बीड़ी पीने लगा, फेंक बीड़ी नीचे उतर। और अभी तो रुको। कौन है ये लोग? अरे खतरनाक लोग हैं।